मुल्क के बालाई इलाकों में शदीद सर्दी की लहर जारी है। साइबेरियन हवाएं चलने से सरहदी इलाकों में निज़ाम ज़िंदगी मफलूज हो गया है और कई मकामात पर पारा -13 डिग्री तक गिर गया है। पंजाब और सिंध के तालीमी इदारों में भी मौसम सरमा की छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया है। पंजाब में 20 दिसंबर से 10 जनवरी जबकि सिंध में 31 दिसंबर तक छुट्टियां होंगी। मुख्तलिफ शहरों में मौसम की क्या सूरत हाल है, आइए उस पर बात करते हैं। सबसे पहले रुख करते हैं गिलगित बल्तिस्तान का, जहां मौसम शदीद सर्द और मतला जुज़वी अबर आलूद रहेगा। गिलगित में दर्जा हरारत कम से कम -6 और ज़्यादा से ज़्यादा 12 डिग्री रहने का इम्कान है। स्कर्दू की बात करते हैं, वहाँ पर टेम्परेचर जो है कम से कम -7 और ज़्यादा से ज़्यादा 5 डिग्री रहेगा। मौसम का हाल बताने वालों ने आइंदा 24 घंटों के दौरान गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी की पेशगोई की है। और अब रुख करते हैं आज़ाद कश्मीर की तरफ, जहां शदीद सर्दी का राज रहेगा। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में कम से कम दर्जा हरारत 2 और ज़्यादा से ज़्यादा 18 डिग्री रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान वादी के कुछ इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी मुतवक्के है। और अब आगे बढ़ते हैं, आपके साथ शेयर करते हैं खैबर पख्तूनख्वा का मौसम, जहां बेशतर अजला में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। पेशावर में दर्जा हरारत कम से कम 2 और ज़्यादा से ज़्यादा 20 डिग्री रहने की तवक्को है। सवात की बात कर लेते हैं, जिसको पाकिस्तान का स्विट्ज़रलैंड कहा जाता है। वहाँ पर टेम्परेचर -2 और ज़्यादा से ज़्यादा 13 डिग्री रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मानसहरा, चित्राल, सवात, दीर, कोहिस्तान में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। सयाहों और मकामी अफराद को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज की हिदायत की गई है। और अब जिक्र कर लेते हैं सुबह पंजाब के मौसम का, जहां ज़्यादातर अजला में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। दारुल हुकूमत लाहौर में दर्जा हरारत कम से कम 4 और ज़्यादा से ज़्यादा 21 डिग्री रहने का इम्कान है। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में टेम्परेचर कम से कम 0 और ज़्यादा से ज़्यादा 21 डिग्री रहने की तवक्को है। और आगे चलते हैं, मुल्तान की बात करते हैं, वहाँ पर कम से कम पारा 5 और ज़्यादा से ज़्यादा 22 डिग्री रहेगा। और मौसम का हाल बताने वालों ने आइंदा 24 घंटों के दौरान मरी, गिलियात में बारिश की पेशगोई की है, जबकि लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट, नारोवाल, साहिवाल, मुल्तान, बहावलपुर, रहीम यार खान, बहावल नगर में धुंध और स्मोक छाए रहने का इम्कान है। और अब मज़ीद आगे चलते हैं और शेयर कर लेते हैं आपके साथ सुबह बलूचिस्तान का मौसम, जहां शदीद सर्दी की लहर बरकरार रहेगी। शुमाली बालाई इलाकों में पारा -13 डिग्री तक गिर गया। कोयटा का दर्जा हरारत कम से कम -4 और ज़्यादा से ज़्यादा 12 डिग्री रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान बलूचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में शदीद सर्द रहेगा। और अब आखिर में जिक्र करते हैं सुबह सिंध के मौसम का, जहां ज़्यादातर अजला में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। कराची में दर्जा हरारत कम से कम 11 और ज़्यादा से ज़्यादा 28 डिग्री रहने का इम्कान है। हैदराबाद की बात करते हैं, वहाँ पर कम से कम दर्जा हरारत 12 और ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री रहने की तवक्को है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान सिंध के बेशतर इलाकों में बारिश का कोई इम्कान नहीं।